हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं तो अच्छी हूँ। दोस्तों, आज हम अक्षरों के यानी कि अल्फ़ाबेट्स के उच्चार सीखेंगे। उच्चार माने फोनिक्स। फोनिक्स फोनिक्स मतलब ए जो होता है ना, हमको ए नहीं बोलना है, अ बोलना है। बी को बी नहीं बोलना है, ब बोलना है। सी को सी नहीं बोलना है, क बोलना है, क या स। समझे ना। हाँ, ऐसे ही डी को डी नहीं बोलना है, ड बोलना है, ड। ई को ई नहीं बोलना है, ए बोलना है। ठीक है, समझ गए ना। तो फिर चलो, आज तो मेरी छुट्टी है, मैं अपने दोस्तों से मिलने जा रही हूँ। आप चलोगे मेरे साथ? चलोगे ना? चलो, तो हम चलते हैं। मेरे दोस्तों से मिलाऊंगी, ठीक है। देखना कौन कौन मिलता है, मेरे प्यारे प्यारे दोस्त। ठीक है, मेरा नाम राज है। क्या नाम है? मेरा नाम राज है। आपका नाम क्या है? अच्छा, ठीक है, तो चलो, फॉलो मी फॉलो मी फॉलो मी। दिस इज माई फ्रेंड ए। अ अ अ एप्पल। चलो चलो चलो, आगे चलते हैं। अब कौन मिलता है देखते हैं। ओ, दिस इज माई फ्रेंड बी। ब ब ब बॉल। फॉलो मी फॉलो मी फॉलो मी फॉलो मी। चलो चलो चलो। दिस इज माई फ्रेंड सी। क क क काऊ। चलो चलो चलो, फॉलो मी फॉलो मी फॉलो मी। दिस इज माई फ्रेंड डी। ड ड ड डक। चलो चलो, आगे चलते हैं। आगे कौन मिलता है देखते हैं। चलो चलो। ओ, दिस इज माई फ्रेंड ई। ए ए ए एलिफेंट। चलो आगे चलते हैं। दिस इज माई फ्रेंड एफ। फ फ फ फ्रॉग। ट्राउ ट्राउ। चलो चलो, आगे चलते हैं। दिस इज माई फ्रेंड जी। ग ग ग ग गॉड। दिस इज माई फ्रेंड आने वाला है और आओ। एच ह ह ह ह हैट। चलो, हम हैट पहनेंगे। चलो चलो, आगे चलते हैं आगे चलते हैं। अब कौन आया? ओ, दिस इज माई फ्रेंड आई। ई ई ई ई आइसक्रीम। वाओ, मुझे खानी है मुझे खानी है। चलो चलो, आगे चलते हैं। ओ, दिस इज माई फ्रेंड जे। ज ज ज जीप। दिस इज माई फ्रेंड के। क क क क काइट। चली चली रे पतंग मेरी चली रे। चलो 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 चलो। ओ, दिस इज माई फ्रेंड एल। ल ल ल ल lion. This is my friend. चलो, M म म म मैट। समझे? चलो आगे चलते हैं, जल्दी चलो। फॉलो मी फॉलो मी। दिस इज माई फ्रेंड N। न न न नेस्ट। चलो चलो चलो, फॉलो मी। आगे आगे कौन है आगे?
Oh, this is my friend. Oh, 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 oh. Owl. Haha. Follow me, follow me, follow me. This is my friend P. Pa, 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 pa. Pig. हाहा चलो और आगे कौन मिलता है देखते हैं. चलो. Oh, this is my friend Q. क्वा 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 क्वेल. हाहा चलो आगे चलते हैं. चलो और आगे कौन है. This is my friend R. र र र र rabbit. How cute. Wow. चलो आगे चलते हैं. चलो. This is my friend S. स स स स sheep. हाहा चलो आगे चलते हैं. आ जाओ. Follow me, follow me. This is my friend T. T T T T टर्टल. हाहा चलो आगे और कौन मिलता है. दिस इज माय फ्रेंड यू. यू उ उ उ अम्ब्रेला. हाहा चलो और आगे देखते हैं. आ जाओ. दिस इज माय फ्रेंड वी. व व व Van. This is my friend W. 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 Well. हाहा चलो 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 आगे कौन है. कौन खड़ा है मेरे लिए. X. This is my friend X. अक्ष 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 xylophone. हाहा वाह. चलो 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 आगे चलते हैं. और कौन है. दिस इज माय फ्रेंड वाई. य य य याच. हाहा और आगे कौन है. चलो देखते हैं. आ जाओ. फॉलो मी. दिस इज माय फ्रेंड जेड. ज ज ज ज़िब्रा. हाहा अरे मेरे दोस्त देखा कितने अच्छे थे. मज़ा आया ना मेरे दोस्तों से मिलके. अच्छा अब मैं भी चलती हूँ. बाय बाय टाटा लव यू.